आप सभी को अपने चैनल में स्वागत है। आज हम लोग श्री बटुक भैरव कवच का पाठ करेंगे। पाठ आरंभ करने से पहले आप सभी से विनम्र निवेदन है कि आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा। बटुक भैरव कवच का पाठ करने से सर्वशत्रु कष्ट विंध बाधा और तत्काल निवारण होता है और सारे कष्टों से मुक्ति मिलती है। तो चलिए हमसे भी इसका पाठ करते हैं। ओम अस्य श्री बटुक भैरव कवचस्य आनंद भैरव श्री श्री स्तुप संदा श्री बटुक भैरव देवता बम बीजम ही शक्ति। ओम बटुकेतु कीलकम ममाभीष्टसियते जपे विनियोग। ओम सहस्रारी महाचक्रे कर्पूरधवले गुरु पातु मम बटुक देवो भैरव सर्वकर्मसु पूर्वश्यामासी तांगो मां दीक्षि सरसतु सर्वदा। आग्नेयां चारु पातु दक्षिणे चंड भैरव नेत्रियां क्रोधं पातु उन्मत्तः पातु पश्चिमिने। वायामां कपाली च नित्यं पयात सुरेश्वर। विष्णु भैरव पातु उत्तरास्यां तु सर्वदा। संहार भैरव पाया दीक्षां च महेश्वर। ऊर्ध्वं पातु विधाता च पाताले नंदको विभु। सघो जातस्तु मां पयात सरोते देवसिता। वाम देवे वनाते च वने घोरस्तावतु। जले तत्पुरुषः पातु अष्टले ईशाने च। डाकिनी पुत्रक पातु पुत्रान में सर्वतः प्रभु। हाकिनी पुत्रक पातु दामस्तु लाकिन सुता। पातु साकिनी निका पुत्र सैन्यम वह काल भैरव। मालिनी पुत्रक पातु पशुन स्वान गजाष्टता। महाकालो वतु क्षेत्रम स्यम वे सर्वतो गिरा। वाघ्यम वाघ प्रिय पातु भैरवो नित्य संपदा। एत कवचमीशान तव स्नेहाते प्रकाशितम। नाख्याम नरलोकेषु सारे भूतम सुरप्रियम। यस्मे कस्मे न देव्यम कवचम सुलभ दुर्लभम। न देवम परिसेभ्यो कृपणेश्वर शंकर। युगदाति निषेभ्यम सर्वभष्टो भवति कल। अनेन कवचेन रक्षां कृत्वा विचर्षण। विचयन्त्र कुतापि न विद्येन परिभूयते। मन्त्रे रक्षते योगी कवचम रक्षम यतः। तस्मात् स्वरपर्यटने दुर्लभम पाप चेतसाम। भुजैरम्भात वचीवापि लिखित्वा विधिवत प्रभु। हुकुमे नास्त गंधेन गोरोचनेश्वर केसरे। धार्यत पाठाये द्वापि संपथे द्वापि नित्यस्य। संप्राप्नोति फलं सर्वं नात्र कार्या विचारना। सततं पठेत यत्र भैरव संसिता। न शक्नोमि प्रभावे वे कवस्याम वनितुं। नमो भैरव देवाय सर्वभूताय वे नमस्ते लोकनाथाय नाथ नाथाय वे नमः। इति श्री बटुक भैरव कवचम संपूर्णम। बोली बोली बटुक भैरव महाराज की जय। बटुक भैरव भगवान की जय। जय बटुक भैरव। जय बटुक भैरव।